बेचारी चिड़िया का अब क्या होगा? एक छोटा गांव था जहां एक पुराना पेड़ खड़ा था। रोज एक चिड़िया उसकी डाल पे बैठकर मीठी सुर में गाती। एक रात तेज तूफान ने पेड़ गिरा दिया। चिड़िया का दिल टूटा पर उसकी हिम्मत ना हारी। उसने पास के एक नए पेड़ पर अपना नया आशियाना बनाया और वापस गीत गुनगुनाने लगी। नैतिक मुश्किलें आती है पर नई शुरुआत से जीवन फिर खिल उठता है।